तुलसी जी के पौधे लगभग सभी घरों में पाए जाते हैं, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि तुलसी जी के पौधे लगाने से घर में सुख शांति बनी रहती है और नकारात्मक ऊर्जा घर में नहीं आती है। तो फ्रेंड्स, आपकी तुलसी को हमेशा हरा भरा रखने के लिए तुलसी जी में मंजरी आने से पहले ही उसको काट दिया करें। इसमें क्या होगा कि आपकी तुलसी उधर से नया ब्रांचेस निकलेगी, आपकी तुलसी हमेशा हरा भरा रहेगा। ऐसे देखिए।